As for the topic today, under the Indian Evidence Act, I have experienced that a lot of us lawyers, as well as the judges, have a problem how to prove an electronic document or a digital signature. So we'd be talking about that today. Digital signature and electronic documents ki kahani shuru hi hai jab Information Technology Act 2000 promulgate kiya gaya aur uske baad Indian Evidence Act mein amendments kiye gaye. Agar aap Indian Evidence Act ko dekhenge to 11 sections Information Technology Act के तहत add किए गए हैं. 11 sections deal with the electronic documents as well as to prove a digital signature. It begins with section 22A, जो कहता है. Now, we all are aware, section 22A is in the chapter of admissions. Normally, an admission happens when a person admits, say, any fact. Section 22A, which is added in the year 2000, says that the contents of an electronic document, if admitted by any person, they shall be considered relevant, provided he could give a secured contents of the document. Similarly, section 47A is added. 47A talks about that if the court wants to form an opinion about an electronic document, then the opinion of a certified authority would be relevant. Matlab, kisi electronic document ke bare mein agar kisi certified authority ne कोई ओपिनियन दी है तो वो रेलेवेंट होगी इफ द कोर्ट वांट्स टू फॉर्म एन ओपिनियन अबाउट एनी इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट. इसके बाद अगर आप सीक्वेंस में देखेंगे तो सेक्शन 65A एंड 65B आर एडेड, जो कि आज का बेसिक टॉपिक है. पर 65A और 65B चूंकि मेन टॉपिक से कनेक्टेड है, उस पर आने से पहले मैं बाकी सेक्शंस जो ऐड हुए हैं 2000 पर वो आपको एनुमरेट कर देता हूं, एंड देन वी विल कम बैक टू 65A एंड बी. 65A और बी के बाद 67A जोड़ा गया. 67A टॉक्स अबाउट दैट इन केस if there is a digital signature on a document, then it should be secured digital signature. Unless it is a secured digital signature, one has to prove that digital signature. So what is secure digital signature? Question comes to our mind. तो वो सिक्योर डिजिटल सिग्नेचर को ढूंढने के लिए हमें आईटी एक्ट में जाना पड़ेगा, बिकॉज इंडियन एविडेंस एक्ट डज नॉट डिफाइन इट. सो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का सेक्शन 2ZE, सेक्शन 2ZE डिफाइंस सिक्योर. सो इन केस इफ यू वांट टू फाइंड दीज इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट्स प्रूविंग एटसेट्रा और रेलेवेंस, you have to keep connecting to Information Technology Act of 2000. इसी तरह से
सेक्शन 73A टॉक्स अबाउट डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट. डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट इज इश्यूड बाय अ सर्टिफाइंग अथॉरिटी. तो ये सर्टिफाइंग अथॉरिटी कौन है? दिस इज डिफाइंड अगेन अंडर सेक्शन 24(1) ऑफ द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट. तो जैसा मैंने कहा आपको कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट को कनेक्ट करने के बाद ही आप ये इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस को कंप्लीटली कोर्ट के सामने आर्ग्यू कर पाएंगे. बिकॉज बहुत सारे ऐसे टर्म इन सेक्शंस में यूज हो रहे हैं जो कि एविडेंस एक्ट खुद डिफाइन नहीं कर रहा है. तो यू हैव टू कीप रेफरिंग टू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट. मूविंग फर्दर, अगर आप देखेंगे इंडियन एविडेंस एक्ट में प्रिजम्पशन का चैप्टर शुरू होता है और प्रिजम्पशन में सेक्शन 81A, फिर 85A, 85B, 85C ऐड किया गया है और लास्ट में 88A जोड़ा गया है. ये पांच प्रिजम्पशंस इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के से रिलेटेड ऐड किए गए हैं इंडियन एविडेंस एक्ट में. तो ये पांच प्रिजम्पशंस दे टॉक अबाउट that the court will presume the truthfulness of these documents. 81A talks about the gazettes. कोई भी government का gazette है तो उसमें conditions हैं 81A में कि अगर वो gazette is protected by a person appointed by law in a prescribed form prescribed by law and then produced as per the provisions of law before the court, agar ye teen conditions fulfill hoti hain to electronic form mein government ke gazette ko admissible mana jayega and true mana jayega. The court will presume that there is no interference in this electronic document provided these three conditions of 81A are fulfilled. इसी तरह से 85A, 85B और 85C तीन सेक्शंस जोड़े गए हैं. 85A टॉक्स अबाउट द इलेक्ट्रॉनिक अग्रीमेंट्स. आजकल बहुत सारे अग्रीमेंट इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होते हैं. फॉर एग्जांपल अ लॉट ऑफ आर क्लाइंट्स हु आर सिटिंग अब्रॉड, आज इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जहां की पार्टी आमने सामने बैठकर सिग्नेचर्स नहीं करती है. तो ये इलेक्ट्रॉनिक एग्रीमेंट्स जो हैं, अगर कोर्ट में आप प्रोड्यूस करके प्रूव करना चाहते हैं, उसकी रेलेवेंस दिखाना चाहते हैं, उसको ट्रूथफुल प्रूव करना चाहते हैं, तो उसका प्रिजम्पशन 85A में कोर्ट मानता है अनलेस इट इज प्रूव्ड अदरवाइज बाय द अदर साइड. सिमिलरली इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड एंड डिजिटल सिग्नेचर्स आर प्रिज्यूम्ड टू बी ट्रू अनलेस प्रूव्ड अदरवाइज अंडर सेक्शन 85B. Electronic records and digital signatures, provided again the digital signatures should be secured or digital signature secure hai ya nahi hai iske liye, isko jaanchne parakhne ke liye court can direct the person who has claim to have made these signatures to produce a digital signature certificate. Normally in our colloquial legal language we talk about DSC, digital signature certificate. Now DSC is issued either by controller or by certifying authority. Again ye controller or certifying authority aapko milenge information technology act. Controller is defined under section 17 sub clause 1 of the Information Technology Act and certifying authority is defined under section 24 sub clause 1 of the Information Technology Act. To ye do authorities aapko Information Technology Act se mil jayenge. Thereafter the court after producing the certificate may direct any other person, maybe its own staff, to verify
this electronic document by using the digital signature key, digital key, the list of which is provided under DSC. So, when you digital signature certificate produce karte hain court ke samne, to sanctify that this is authentic document with authentic digital signature, to court apne kisi third person ko ya apne kisi staff ko ya kisi other vyakti ko jin par bharosa ho, unko usi certificate mein di hui digital key use karke us document ko verify karne ke liye aadesh de sakta hai. So that is called verifying the digital signature. Or 88A talks about the electronic messages. आप देखिए आज की तारीख में बहुत सारी चीजें WhatsApp पर हो रही हैं. WhatsApp पर लोग messages भेज रहे हैं. Email पर बहुत सी talks होती हैं. बहुत से clients आपको कहते हैं सर वो draft mail कर दीजिए. ईमेल पर आप उनसे कहते हैं ऑल राइट आप इंस्ट्रक्शन के पॉइंट्स मेल कर दीजिए मैं डिक्टेशन देकर ड्राफ्ट बनाकर आपको मेल कर देता हूं सपोज इफ यू डोंट हैव अ लोकल क्लाइंट हु कैन नॉट ट्रैवल एवरी डे टू योर ऑफिस दिस मेल एक्सचेंज हैपन बहुत सारी चीजें व्हाट्सएप पर होती हैं तो ये व्हाट्सएप मैसेजेस क्लाइंट्स के बहुत सारे एक दूसरे के साथ मैसेजेस व्हाट्सएप पर हुए हैं जो आप प्रूव करना चाहते हैं मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट में तो बहुत कॉमन है लड़ाई झगड़े सब व्हाट्सएप पर ही हो रहे हैं और वो व्हाट्सएप पर फोटो भी भेज रहे हैं फिर व्हाट्सएप पर गाली गलौज सब चल रहा है इसी तरह से इलेक्ट्रॉनिक मेथड्स पर रिकॉर्डिंग कॉल रिकॉर्ड्स होते हैं आप कॉल रिकॉर्ड्स प्रोड्यूस करना चाहते हैं कोर्ट में और कोर्ट कहता है आप इसको प्रूव करिए नाउ कॉल रिकॉर्ड डिटेल्स अलग होते हैं और वीडियो ऑडियो रिकॉर्डिंग अलग होता है इसके अलावा वीडियो रिकॉर्डिंग होता है नाउ ऑल दीज थिंग्स आर नाउअडेज वेरी कॉमन एंड मोस्ट ऑफ अस गेट फ्लमॉक्स्ड हाउ टू प्रूव इट और नॉर्मली ये चीजें प्रूव करने के लिए हम वापस जाते हैं 65A और 65B पर अब 65A और 65B समझाने से पहले लेट्स रन थ्रू द कॉमन सीक्वेंस ऑफ एन ऑर्डिनरी प्रूविंग ऑफ अ डॉक्यूमेंट तो इंडियन एविडेंस एक्ट जो हम लोगों का परंपरागत प्रोडक्शन और प्रूविंग ऑफ डॉक्यूमेंट होता है वो 59 से शुरू होता है सेक्शन 59 ऑनवर्ड्स जो कि कहता है ओरल एविडेंस एज वेल एज डॉक्यूमेंटरी एविडेंस तो दो ही तरीके हैं किसी चीज को प्रूव करने के लिए या तो ओरल स्टेटमेंट से कोर्ट के सामने विटनेस बॉक्स में एंटर होकर विटनेस जो स्टेटमेंट देता है वो ओरल एविडेंस होता है जो 5960 में कवर होता है दूसरा होता है डॉक्यूमेंटरी एविडेंस जब आप कोई डॉक्यूमेंट कोर्ट में प्रोड्यूस करते हैं और दिखाते हैं कि साहब ये देखिए ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट है जो कि नॉर्मली 62, 63, 64 में हम प्रूव करते हैं